फेफड़े के अंदर कितना भी पुराने से पुराना कफ जमा हो, खांसी की दिक्कत हो, रात को नींद ना आती हो, छाती में से आवाज़ आती हो, तो उसका घरेलू उपयोग दोस्तों ध्यान से सुने क्या है, बिल्कुल ईजी है। 2 चम्मच अलसी भुनी हुई 1 गिलास पानी में अच्छी तरह उबालें। जब वो थोड़ी सी ठंडी हो जाए, पीने लायक हो जाए, तो उसमें 1 चम्मच शहद का डाल लें, चम्मच का चौथा हिस्सा काली मिर्च, चम्मच का चौथा हिस्सा अजवाइन का और चम्मच का चौथा हिस्सा काला नमक। इन सबको मिक्स करके सुबह शाम आप दोस्तों लेना शुरू करें। पुरानी से पुरानी आपका खांसी का रोग, कफ का रोग दूर होगा। अगली वीडियो में फिर मिलता हूँ। थैंक यू।